तू अज मेरे कोल आया भाई मैं ते वध लाया तेरी जेड़ी भर गया ना तेरी कबर ते वध सिटिया मैं होर दस। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ एहसान असलम, तुम देख रहे हो यूट्यूब चैनल एहसान पेंडू। माशाल्लाह अदे व्लॉग स्टार्ट तो सुबह सुबह फिर हल्की हल्की धुंध पई है, मतलब कि निकलेगा सही सूरज लेट निकलेगा। बरल आवे ये निशानी होंदी है धुंध दी असल दे विच। फाइनली सी ऐसे छाना कह रहा कि तू मिट्टी उत्थे चुक चुक के ना ते इधर सट्टी गया। मैं क्या मेरी गल सुन, एक मैनू गल दस, सड़क साफ सड़क सही लगती है कि गंदी सड़क सही लगती है? कहना साफ। मैं क्या फिर मैनू दस, साफ सही लगती तो मैं साफ की हुई है। कहना नाल वाले दिन गंदी है। मैं क्या फिर दस ते आ सी साफ। बाकी यार पिंड च वीडियो बनानी ना कसमें खुदा दी मुश्किल होंदी है, क्योंकि लोग जाहल अनपढ़ होंगे, उन्होंने पता नहीं होंगे इस गल का कि यार की कर रहा, कहना तस्वीर खिंच रहा, साडी वीडियो बना रहा, तू ये कर रहा वो कर रहा। ये इन्हों का सीन होंगे वा यार। बाकी कोई नहीं, समझ आने अल्लाह खैर करेगा, क्योंकि मैल बहुत घट यूज़ करते ना, इले घट भी करते हैं होर चीज़ों वास्ते, बस वीडियो देखनी है बस, इन्होंने इस चीज़ का नहीं इलम है। बाकी इंशाल्लाह अज की करते वीडियो स्टार्ट। अज की वीडियो स्टार्ट होने तो पहले जिन्हें साढ़े चैनल में सबसक्राइब नहीं किया सबसक्राइब जरूर कर लो। फिर इंशाल्लाह अज की करते ताज़ी वीडियो स्टार्ट इंशाल्लाह। जी फाइनली भाई अदील होना दी आई है दूसरी ट्राली। ਇਹਦਾ ना अंदर वाला टायर आह वाला टायर ਪੈਂਚਰ होया वा, ਪੈਂਚਰ होया तो बाकी सही है। तो इनू खोलना अज इनू खोलते आ। पहला तो सारे पहला जाके सफियान भाई को लैके ना अपने पाना। फाइनल है ना मेरे को जरा सी ना पाने दे ट्राली वाले वो है सी मेरे अपने नहीं सी, मैं ना किसी को लिया सी समान, वो मतलब मुल लिया सी। मैं मुल मिलते थे तो वो ना समान से जोड़ा वो कहना यार मैं मुकम्मल समान बेचना। मैं मेरे को मुकम्मल समान हैगा वा, इस करके मैं समान तो नहीं मुकम्मल लै सकता, जो तू पाने बेचने तो पाने लै सकता। कहना यार मैं कल्ले पाने नहीं देने है, इस करके ना फिर वो पाने वापसी मतलब वो लै गया। मैं उनके यार पाने दे दे कल्ले, कहना नहीं नहीं भाई पाने नहीं देने है, मैं कल्ले नहीं देने। उस तो बाद मैं चलो ठीक है कोई गल नहीं, तू लै गया तो अल्लाह वारस मैं नवे लियावांगा। तो खैर फिर नवे तो नहीं लिया होया, तो फिर किते किते मतलब काम आना। हूँ मैं जाना सफियान भाई को छोटी पिया छोटे बच्चे सफियान भाई को पानी लैके आवांगे, एक लिया के खोल के यूज़ करके फिर उन्होंने वापसी देवांगे, फौरी मौके देवांगे, क्योंकि फिर मौके पर बंदा देवे ना चीज़ तो वो वापसी दे देता होंगे। बाकी एक होर टायर, एक ट्रैक्टर का टायर भी खोलना वा, इसका टायर पिछला आ भी खोलना वा, ये भी हवा घटांदा वा। इनू अज ना खोल के चेक करना इनू भी तो ट्राली दे भी। बाकी हले फिलहाल सर्दी है थोड़ी जी, तो इस करके मैं भी चुप करके बैठा। जो हो गए नर्वस तो फिर इंशाअल्लाह ये खोलांगे। और चल दरवाजा खोली, टेंशन ही ना ला तू, ठीक हो गया ना। बह यार मैं चलाना मोटरसाइकिल कि तू चलाऊंगा? अच्छा सही है, माहौल तो है ना आगे ना, फिर इंशाल्लाह अपन निकल जाएंगे। चल भाई कट्टा परे कर, सानू नंगन दे। उन्हें रोक ही दिता। वाह उन्हें भी नसीबो लाल फुल भरना छड़ी रही है। फाइनली मैं तो एहसान साहब जा रहे हैं हम पाना लैन इतों सफियान के कोल, सफियान को पाना सीगा तो उन्होंने मैं कि यार दे, मैं ना टायर खोल के ना वापसी कर जाऊँगा। बाकी इंशाल्लाह जाते हैं उसको लैके आते हैं। खाना बड़ा घैंट बनाया, हैवी बनाया ना, देख पक्खे लाए 6 वाला। और ठंड नहीं लगती तेनों एक कद्दूआ? हाँ जी फाइनली छोटी पिया वाली सड़क पहुँच चुकी है, पिंड के नज़दीक आती है। पिंड के नुक्कर के उत्ते सफियान की दुकान आती, जो दुकान ना खुली हुई तो फिर उन्होंने कॉल करांगे तो घरों सद के लैके आवांगे। पूरा ब्याज यार हाथ ठंडे हो गए यकीन मानो। आए हुए सरों चेक करो, आए हाय सरों का व्यू। लो जी चेक नंबर 50 DV अरबी, ये सफियान की दुकान पर पहुँच चुके अरबी अरबी लिखे अरबी। फाइनली अग सेकते क्योंकि हाथ मेरे ठर गए आ तो जॉन पिछे बैठा सी। तेरा उस्ताद है केड़ा वा? तेरा नाम की है? तेरा सिर कैन जा रहा वा? है कद्दू कैमें फिट हाँ? सेक ला अग
ਓਏ ਆ ਜਾ, ਅਸੀਂ ਤੈਨੂੰ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਕਹਿੰਦੇ। ਸਫਿਆਨੀ ਆਇਆ ਨਹੀਂ ਹਲੇ? ਕਿਦੋਂ ਕਹਿੰਦਾ? ਨਹੀਂ ਕਹਿੰਦਾ? ਚਲੋ ਠੀਕ ਹੈ। ਜੀ ਸਫਿਆਨ ਦੇ ਘਰ ਹੋਇਆ ਤੇ ਉਹ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਮੈਂ ਆਂਦਾ ਵਾ, ਤੇ ਮੈਂ ਨਾ ਕੱਪੜੇ ਪਾ ਲਏ ਸੀ ਉਹਨੇ ਨਾ, ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਰੋਟੀ ਖਾ ਕੇ ਚਾਹ ਪੀ ਕੇ ਆਇਆ ਜੀ। ਫਾਈਨਲੀ ਪਾਣਾ ਲੈ ਚੁੱਕੇ ਆ ਤੇ ਆਸਾਨ ਸਾਹਿਬ ਚਲਾ ਰਿਹਾ ਤੇ ਹੁਣ ਮੈਂ ਪਿੱਛੇ ਬੈਠਾ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਮੈਨੂੰ ਠੰਡ ਲੱਗਦੀ ਸੀਗੀ ਤੇ ਬਾਕੀ ਜਾਂਦੇ ਆ ਟਰਾਲੀ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜਾ ਕੇ ਖੋਲਦੇ ਓਕੇ ਕਰਦੇ ਆ। ਫਾਈਨਲੀ ਅਸੀਂ ਤੋੜਨ ਲੱਗੇ ਨਿੰਬੂ, ਤੋੜ ਕੇ ਤੇ ਰਸ ਪੀਵਾਂਗੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ। ਮਤਲਬ ਉਹਨੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾ ਕੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਫੜ ਰੋਜ਼ ਕੋਈ ਆ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਮੈਨੂੰ ਕੁੱਟਣਾ ਵੀ ਕਹਿੰਦਾ ਬਸ ਕਿਹੜੇ। ਫਾਈਨਲੀ ਪਿੰਡ ਦੀਆਂ ਮੌਜਾਂ ਕਸਮੇ ਖੁਦਾ ਦੀਆਂ, ਨਿੰਬੂ ਲੈਣ ਚਲਦੀ ਹੈ ਨਾ, ਮੈਂ ਦੇਣੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ। ਤੋੜ ਤਾਂ ਲਈਏ ਹੁਣ 2-4 ਆ ਹੀ ਗਏ ਤੇ ਹੈ ਦੁਆ ਕਰਕੇ ਤਾਂ ਰਸ ਲੱਭ ਜਵੇ। ਚੱਲ ਬਸ ਬਾਕੀ ਮੈਂ ਜੇਬ 'ਚ ਪਾ ਲੈਂਦਾ ਵਾ। ਜੀ ਵੇਲਣਾ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਤੇ ਇੱਥੋਂ ਪੀਂਦੇ ਆ ਹੁਣ, ਸਿਆਸਦਾ ਰਹੋ। अस्सलाम वालेकुम। सेठ की हाल है? अस के चलो बेलना चल रहा ते रोई पी दिए। कोई है कोला कूला? चल यार तोर छानी आ। मैं भी जवाक ला रहा चस दे नाल गन्ने। फाइनली गिलास धोना पिया, गिलास दी इनू इहदे नाल नींबू कड्ढने आ। छानी साहब धो रहे आ ते इनू पानी मार लिए अच्छी तरीके, क्योंकि नींबू कट्टने ये नाल ते उस हिसाब नाल फिर फाइनली धो चुके आ हुण ते जांदे आ जाके फिर जूस पी के। नींबू तेरे कोल भी मेरे कोल भी दोनों कोल ही आ, तेरे को बहुते आ ते ये यूज़ कर लेंदे आ। कट लै वे वीर जी करने लगा रहे तेरा मैन छोड़ा हूँ हाथ तो परे कार हुई। हाय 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 कसमें खुदा दे नज़ारे आ जाते हैं। फाइनली माशाल्लाह पी के ना गन्ने का रस ते नींबू नचोड़ के बड़ा मज़ा आया कसमे खुदा दी। 2-3 गिलास पीते आ ते हुण असीं जा रहे दुकान ते बड़ा मज़ा आया। पिंड दे नज़ारे कसमे नींबू तोड़े उतो बूटे तो ताज़े नींबू तोड़ के ते ताज़े गन्ने का रस पी के अल्लाह तेरी यारी कर। चलो जहर भाई दी अज वलीमे ते लगे हुए टेंट शेंट और चकला टायर जाने चल ठीक आ। पहला ट्रैक्टर का टायर खोलिया तो ट्राली का खोलिया, असी खोल के लैके आए थे सुफियान को पाना, तो पाना भरन निकल गया छोटा तो हुण दोबारा जाना पेगा वड्डा लैके। मैं क्या पहला ना ट्रैक्टर का काम मुका दिए, इहदा टायर खोल के ना इहदा काम पहला मुका दिए, बाकी अल्लाह खैर करेगा। हुण हाँ जी टायर से ट्यूब से हवा भर ली है फाइनली। जिन्हें जिन्हें नहीं देखी ना ट्रैक्टर के पिछले टायर की कितनी बड़ी ट्यूब होंगी आ, देख सकते हैं एड्डी सारी होंगी है ट्यूब। तकरीबन मैं इत्थे खड़ी करके तुहानूं दिखाना किड्डी क होंदी है। ते इस साइज़ की होंदी है ट्यूब ट्रैक्टर के पिछले टायर दी। हाँ जी फाइनली चेक कर चुके आ। एक ना पैंचर आ सिर्फ उन्हें लाया सी भाई ने आला, वो बदल सही नहीं लग्या। ये इस जगह के नाल नज़दीक आ, इस करके ना हुण दोबारा हो गया हवा कट गया। फिर इंशाल्लाह हुण इन्हूं दोबारा करांगे सैट। जी फाइनली पैंचर लग गया तो हुण लगे करन फिट करके इंशाल्लाह दिखाते हैं। फिट इनू करना डबल टूब पानी है। अच्छा यार ओके हो गया, फिट हो गया, सिर्फ हवा भरनी हुण ते इधर दी भर दे हवा टूटी क्योंकि इधरली साइड ते दी। जी फाइनली मुकम्मल टायर का हो गया काम, तो मैं क्या उतों सफाई कर लीए वेले सफाई करके काम कंप्लीट हो जाएगा। इत्थे सफाई करके दुकान का निज़ाम सीधा करांगे। जी फाइनली दूजा गेड़ा भर लिया, बस खत्म हो गया काम उत्थे। जी फाइनली माशाल्लाह ट्राली के टायर भी खोल लिया तो आ भी खोल लिया। जवाक दे किन्ने किन्ने कट्ठे होए छोटे छोटे। ललन टैब भी आ है। सिट परे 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 60
परे सट अज टायर हुण इंशाल्लाह खोलदे आ ते सुबह दे हुण टाइम थोड़ा सी ते टाइम की बस लग्या ही नहीं पाना नहीं लभ्या इस करके फिर टाइम लेट खोलिया हुण खोलदे नूं। हाँ जी फिलहाल फाइनली खुल गया। आ कड़ा पिया आ रिम पिया आ टायर पिया आ ट्यूब छानी दे हाथा ते तकरीबन अद्धे घंटे की मेहनत तो बाद बड़ा औखा खुलदा यार भी। तो फाइनली हुण उत्थे जांदे आ जाके आ इनू लैके चल उत्थे ओ चल यार जल्दी जल्दी कर उत्थे लैके चल हवा भरीए मिनट मारा हज़ार नेड़े नूं कर दी यार इधर रख जल्दी कर हवा भरीए जी। फाइनली ट्यूब नूं पेंसिल लग चुके आ ते हुण ना थोड़ी खुश्क होंदी हवा कट के फिट कर देना। ठीक हो गया टायर खड़ा मिनट लिया यार छानी आ ते डंडे दे नाल होनी आ पेंचर लग्या नूं। तो फाइनली हुण मशलर विच ट्यूब पा ली है पेंचर लगा के फिट करन लग्या। हुण देखदे आ चक के तार रख दे तार रख तार योर ला फुल हुण फिट करके फिर देखदे आ। चल एक मिनट छानी हिसाब ना पाना यार रुक जा सुराख एदा आ दे इहदे हिसाब ना पानी यार एवें नहीं पैनी मैं तैनूं दसदा किवें पैनी कोई टूटी दे हिसाब लाना यार। हेलो सुनी मेरी थोड़ी जी। फाइनली हुण टायर फिट करन लगे आ इहनूं चढ़ाउण लगे ओके बाकी फिट हो गया हुण चढ़ाउण लगे चढ़ाउण दा तरीका हो गया ओके सिर्फ जैक थोड़ा तां चकना ते ए लाया होया जी ट्राली दे थल्ले जैक लगा है देखो जैक तां चुक रहा है बंदा जैक थोड़ा तां चक दे रखी कैमरा बस इदा एदा जैक चकन दा मकसद है कि सही तरीके पै जाएगा। ठीक है ओके हो गया सा जी परेटा लान लगदी पई मेरे ख्याल से है ना केड़ी हट ब्रेक ला नहीं हट तो कोई नहीं लगती। ओके हो गया जी ओ इटा फड़ शनी दोवें ही हाँ स्टॉप ला ला चलन दे तू फाड़ तू इटा एक और हाँ जी है लै लो जी हुण इटा लग चलियां ने थल्ले भाई फाइनली हुण दूजा टायर चुक होया ते चुक के हुण भी नज़दीक करदे आ और जा चुकी एक मिनट चलो लो जी आ दूसरा टायर ਇਹਦੇ ਉੱਤੇ चढ़ गया जी हुण ਇਹ ਵੀ ਹੁਣ दूसरा टायर टच कर ਦਿੱਤਾ ਤੇ ਨਾਲ मतलब ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਲਾਤਾ ਇਹ ਵੀ ਹੁਣ ਆ ਦੋਨਾਂ ਲੀਵਰ ਦੇ ਆਸਰੇ ਨਾਲ ਚੱਕਾਂਗੇ। लो जी आ टायर चढ़ गया दोने टायर ओके हो गया। अगे जी वो ट्रैगड़ खड़ा है अगे वो टायर में पैंचर लाया सी ते हुण ट्राली का टायर एंड वाला रह गया बस ਇਹਦਾ एक पैंचर रह गया लग गए। फाइनली हुण लग्या नट लगन नट तो बाद ਇਹਦੀ पाने ਨਾਲ कसाई करांगे वीआईपी रख के। ओके जी ठीक हो गया अगली वीडियो च मिलांगे। हाँ जी हुण फाइनली नट पाने दे नाल टाइट करांगे बारी दे नाल पाने दे नाल क्योंकि ये दोबारा टाइट कर दे तो एवं फुल टाइट हो जाते होंगे इस करके ना हुण एक बार फुल नट टाइट करते हैं तो फुल नट टाइट करने के बाद फिर सारे एक बार फिर पाना फिरांगे क्योंकि ढिले ना रहन जो ढिले रहने तो फिर काम खराब होएगा। फाइनल जी काम मौके जा चुकने हुण बस चल चुक जी फाइनली फिर पानी लैके ना सुपड़ तो चले आओ भाई ने दे के यार उसकी बड़ी बड़ी मेहरबानी तो जेडे उन्हें दिते बाकी उन्हें इंशाल्लाह सोकड़ दिया गया ना भी दोबारा देखते हैं जी साहब जी फाइनली सोकड़ से पहुँच गया अड्डे से ते ओदा पाना दे के वापसी इंशाल्लाह घर दे विच कोई आए न रखा ये सब्जी फ्रूटे फ्रूटी काले तेल वाला फाइनली पाना दे आए भाई जेड़ा सी ना थोड़ा जिहा गिला कर रहा सी कहना यार मेरा ना ट्राली का काम आया सी ते तेरी वजह तो चला गया ते ये वजह मैं चल कोई नहीं यार खैर आधे घंटे उत्ते रहते हैं। बट ब्रांड की हाल है आ मूंगफली तो दे भाई चल लै यार लै ला
ਇਹਨੂੰ ਛੱਡ ਪਰੇ, ਮੈਂ ਵੇਖਦਾ ਪਕੌੜੇ ਕੱਢਿਆ ਗਰਮ ਗਰਮ ਲੈਂਦਾ। ਠੀਕ ਆ ਓਕੇ। ਉਹ ਲੱਖ ਦੀ ਲਾਨਤ, ਇਹਨੂੰ ਚੁੱਕ ਲਈ। ਅੱਛਾ ਕੱਢ ਯਾਰ ਪੂਰ, ਹਲੇ ਬਣਿਆ ਨਹੀਂ। ਇਹ ਪਕੌੜੇ ਗਰਮ ਚੱਲ ਬ్రో, ਇਹਨੂੰ ਮੈਨੂੰ ਪਿੱਛੇ ਫੜਾ ਦੇ। ਚੱਲ ਵੀਰ ਵੀਰ ਵੇ ਫਾਈਨਲੀ ਪੰਪ ਤੇ ਪਹੁੰਚਣ ਵਾਲੇ ਆ। ਦੇ ਕੇ ਪਕੌੜੇ ਪਕੌੜੇ ਖਾ ਲਿਆ ਮੈਂ ਤੇ ਹੁਣ ਜਾਵਾਂਗੇ ਪਾਨਾ ਸਬਿਆਨੀ ਦਾ ਲੈ ਕੇ, ਤੇ ਸਬਿਆਨੀ ਨੂੰ ਦੇ ਕੇ ਆਉਣਾ ਪਾਨਾ। ਬਾਕੀ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਦੁਕਾਨ ਤੇ ਜਾਂਦੇ ਆ ਤੇ ਅੱਲਾ ਖੈਰ ਕਰੇ। ਪੈਟਰੋਲ ਪਾਣਾ 100 ਵਾਲਾ ਸੀ, ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ। ਓਕੇ ਉਹ ਬੰਦ ਕਰ ਲਾ ਓਏ, ਮੌਲਵੀ ਨੇ ਤਾਂ ਚਾਬੀ ਮਰੋੜਦਾ। ਵੀਡੀਓ ਬਣਾਉਂਦੇ? ਹਾਂ ਭਾਈ ਅਸੀਂ ਵੀਡੀਓ ਬਣਾਈ, YouTube ਬਣਾਈ। ਆਏ ਓਏ ਮੌਲਵੀ ਮਾਰਦਾ ਯਾਰ। ਸਫਿਆਨ ਕੋ ਜਾਣਾ ਹੁਣ ਆਪਾਂ। ਠੀਕ ਆ ਪਾਨਾ ਦੇ ਕੇ ਆਣਾ ਉਹਦਾ। ਪਾਨਾ ਕਿੱਥੇ? ਉਹਨੂੰ ਦੇ ਕੇ ਆਣਾ ਕਿ ਉਹਦੇ ਦੇ ਕੇ ਆਣਾ? ਉਹਨੂੰ ਦੇ ਕੇ ਆਣਾ ਬਸ। ਫਾਈਨਲੀ 50 ਡੀਵੀ ਨੂੰ ਮੋੜ ਲਈਏ। ADP ਬਸ ਬਸ ਪਿਆਰ ਨਾ ਆਇਆ ਨਾ ਖਿਲਰ ਜਿਹੜੀ ਤੇਰੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਓਏ। ਫਾਈਨਲੀ ਛੋਟੀ ਪਿਆਰ ਪਹੁੰਚ ਚੁੱਕਿਆ ਸਫਿਆਨ ਦੇ ਘਰ। ਹੁਣ ਪਰਨ ਦੇ ਕੇ ਆਣਾ ਤੇ ਉਹ ਨਾ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਸੀ ਦੇ ਘਰ, ਮਤਲਬ ਉਹਦੇ ਸੁਪਰ ਦੇ ਖਲੋਤਾ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਮੈਂ ਇਹ ਚਿੱਟਾ ਏ। ਹਾਂਜੀ ਇਹ ਸਾਡੇ ਗੋਰੇ ਨੇ। ਓਏ ਐਨੂੰ ਉਹ ਭਾਈ ਓਏ ਗੋਰੇ ਸਾਹਿਬ ਓਏ ਐਨੂੰ ਓਹ ਇਹਨੂੰ ਗੋਰਿਆਂ ਦੇ ਮੁਲਕ ਉਹ ਸਿਟੀਆਂ ਬਾਵਾ ਫੂਕੀ ਆਇਆ। ਐਨ ਮੋੜ ਓਏ ਐਨ ਇੱਕ ਤਾਂ ਤੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ, ਤੈਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ, ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਤੂੰ ਜਾਣ ਕੇ ਕਰਦਾ। ਫਾਈਨਲੀ ਪਾਣਾ ਦੇਦਾ ਸਵਿਆਨ ਦਾ ਤੇ ਹੁਣ ਜਾ ਰਹੇ ਆ ਘਰ ਕੋ। ਹਾਂਜੀ ਪਿੰਡ ਦੀ ਆ ਫਰੈਸ਼ ਮੂਲੀਆ ਇੱਥੋਂ ਪਟੀਆ। ਆਪਣੀਆਂ ਉਪਣੀਆਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸੀਗੀਆਂ। ਸਾਨੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਮੂਲੀਆ ਪਟਰੀਆਂ। ਮੈਂ ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ। ਚਲੋ ਵੀ ਸਾਜੀ ਤੋਰੋ ਲਾਓਗੇ ਚਾਸੋ ਨਹੀਂ ਕੁਛ ਕਹਿੰਦਾ ਕੋਈ ਵੀ। ਟੈਂਟ ਵਾਲੇ ਗੱਡੀ ਜਾ ਰਹੀ ਆ, ਕੁਰਸੀਆਂ ਲਾਈਆਂ ਸੀ ਜਵਾਨਾਂ ਨੇ। ਫਾਈਨਲੀ ਹੁਣ ਟਰਾਲੀ ਬਣੀ ਆ ਟਰੈਕਟਰ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਥੱਲੇ ਨਾ ਜੀ ਓਏ। ਲਓ ਜੀ ਸ਼ਮਾ ਸੇਠ ਬੈਠਾ ਹੈ ਤੇ ਗੱਡੀ ਹੁਣ ਚਲਾ ਰਿਹਾ ਜੀ। ਚਲੋ ਜੀ ਇਹਦੀ ਕਾਟਰ ਪਿੰਨ ਪਵਾਓ। ਖੜ ਜਾ 1 ਮਿੰਟ, ਸਬਰ ਕਰ 1 ਮਿੰਟ। ਕੱਢ ਲੈ ਇਹਨੂੰ। ਚੱਲ ਅੱਗੇ ਕਰ ਥੋੜੀ ਜੀ। ਐਸਾ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕੇ ਆਉਂਦੀ ਆਹ ਟਾਇਰ ਜਿਹੜਾ ਆਰਾਮ ਨਾਲ ਟਰੱਕ ਦਾ ਡਾ ਦੀ। ਐਸ ਰੱਖ ਹੱਥ ਰੱਖ ਕੇ ਆਉਂਦੇ ਐਸ ਹੱਥ ਬਸ ਥੋੜੀ ਜੀ, ਇੰਨੀ ਨਹੀਂ ਹਿਸਾਬ ਦਾ ਕੰਮ। ਓ ਯਾਰ ਇਹਦੀ ਸੇਧ ਆਂਦੇ ਆ ਕੀ ਹੈ ਤੈਨੂੰ? ਹਾਂ ਕੱਟ ਇੱਥੇ ਕੱਟ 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 ਕੱਟ। ਹਾਂ ਇੱਥੇ ਸਿੱਧੀ ਕਰ। ਆਉਂਦੇ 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 ਸਿੱਧੀ ਆਉਂਦੇ ਆਰਾਮ ਨਾਲ। ਉਹ ਆਰਾਮ ਨਾਲ ਜਹਾਜ਼ ਆਉਂਦੇ ਆਉਂਦੇ। ਆ ਚੁੱਕ ਥੋੜੀ ਲੈਂਕਾਂ ਨਾਲ। ਹੁਣ ਥੱਲੇ ਥੱਲੇ ਕਰ ਥੋੜੀ ਜੀ। ਇੱਥੇ ਪਿੱਛੇ ਮਾਰ ਹਟਾ। ਹੋਰ ਥੱਲੇ ਕਰ, ਟਰਾਲੀ ਥੱਲੇ ਕਰ। ਉਹ ਟਰਾਲੀ ਜਹਾਜ਼ ਅੱਛਾ ਯਾਰ ਦੀ ਥੱਲੇ ਕਰ। ਓਏ ਟਰਾਲੀ ਉੱਚੀ ਆ ਥੋੜੀ ਜੀ। ਕੱਸਾ ਮਾਰ ਕੇ ਪਾ। ਲਾਟ ਨਹੀਂ ਕਰਾਵੇ ਪੈੜੀ ਐਵੇਂ ਨਹੀਂ ਪੈੜੀ। ਅਤੇ ਭਾਈ ਉੱਚੀ ਤਾਂ ਅੱਗੇ ਆ। ਉਹ ਟਰਾਲੀ ਉੱਚੀ ਆ ਯਾਰ, ਉਧਰੋਂ ਨੀਵੀਂ ਕਰਨੀ ਪੈਣੀ ਹੈ। ਟਰਾਲੀ ਜੋੜ ਲਈ ਆ, ਹੁਣ ਜਾ ਰਿਹਾ ਲੈ ਕੇ ਤੇ ਫਾਈਨਲੀ ਉਹ ਭਾਈ ਨੂੰ ਫੋਨ ਕੀਤਾ ਕਿ ਹੁਣ ਚਾਚੂ ਘਰ ਟਰਾਲੀ ਛੱਡਣੀ ਹੈ ਕਿ ਨਹੀਂ ਛੱਡਣੀ, ਤੇ ਫਿਰ ਛੱਡ ਕੇ ਨਾ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਫਿਰ ਟਰੈਕਟਰ ਲਾ ਕੇ ਫਿਰ ਵਾਪਸ ਜਾਂਦੇ ਆ। ਆਉਣ ਦੋ ਜੀ ਆਉਣ ਦੋ। ਠੀਕ ਆ ਥੋੜੀ ਕਰੋ ਕਟਾਈ। ਹਾਂਜੀ ਜੀ ਫਿਰ ਹਨੇਰਾ ਹੋ ਗਿਆ ਸੀ ਗੱਡੀ ਛੱਡ ਕੇ ਆਉਂਦਾ ਵਕਤ, ਤੇ ਫਿਰ ਇਸ ਕਰਕੇ ਨਾ ਹਨੇਰਾ ਹੋ ਗਿਆ। ਤੇ ਹੁਣ ਵਲੌਗ ਕਰਦੇ ਮੁਕੰਮਲ।
ਇਹ ਸੀ ਅੱਜ ਦਾ ਸਾਡਾ ਵਲੌਗ। ਜੇ ਸਾਡੀ ਵੀਡੀਓ ਅੱਛੀ ਲੱਗੀ ਤੇ ਲਾਈਕ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰਿਓ। ਬਾਕੀ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਮਿਲਦੇ ਸਵੇਰ ਨੂੰ ਨਵੀਂ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਨਾਲ, ਤੇ ਲਾਈਕ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰਨਾ ਨਾ ਭੁੱਲਿਆ ਕਰੋ। ਬਾਕੀ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਅੱਗੇ ਮਿਲਦੇ ਆ ਨਵੀਂ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਨਾਲ। ਓਕੇ, ਅੱਲਾ ਹਾਫਿਜ਼।